आज हम देखेंगे अस्थमा क्या है। जब भी हम सांस लेते हैं तो हवा हमारे नोज से ट्रैकिया में जाती है और फिर ट्रैकिया से ब्रोंकाई में जाती है और फिर ब्रोंचिस में देन एल्वियोल में। एल्वियोल के आसपास ब्लड वेसल्स होती हैं और ऑक्सीजन एल्वियोल से निकलकर ब्लड में जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड से निकल के एल्वियोल से होते हुए वापस नोज से बाहर आ जाती है। अस्थमा एक एलर्जी है। अस्थमा के पेशेंट को किसी भी चीज़ से भी एलर्जी हो सकती है, जैसे पॉलन, पॉल्यूशन, डस्ट, स्मोक, परफ्यूम। फॉर एग्जाम्पल, एक शख्स है, उसने जब सांस लिया तो उसमें डस्ट थी, जो एयर है उसमें डस्ट थी, तो वो डस्ट ट्रैकिया से गुजरते हुए ब्रोंकाई तक जाएगी और ब्रोंकाई में इन्फ्लामेशन कर देगी, मतलब सूजन कर देगी। तो अब एयर कम निकल पाएगी और सांस लेने में प्रॉब्लम होगी। इससे हम ब्रोनको कंस्ट्रक्शन भी कहते हैं। अगर इसके सिम्टम्स की बात करें तो सिम्टम्स में आ जाता है कि सांस लेने में मसला होगा, कफ होगी एंड चेस्ट टाइटनेस। सो डॉक्टर्स ऐसी कंडीशन में ब्रोनोकोडाइलेटर देते हैं। इस वजह से ब्रोनोकाई में सूजन कम हो जाती है और एयर पास ऑन कर पाती है। डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब, प्रेस